हाय फ्रेंड्स, चक्रवर्ती बाट फार्म से सौमेन चक्रवर्ती आज आपके सामने बात कर रहा हूँ। आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है। आप मेरा एक यूट्यूब चैनल है। आज आप लोगों के साथ हम शेयर करने वाले हैं। हाय फ्रेंड्स, आप लोगों के सामने आज दिखाने वाला हूँ हम क्या क्या फ्रूट्स अपने बाट को प्रोवाइड करते हैं। देखिए, ये जामरुल है और ये काले है और ये लीचू है और ये अमरूक है। बंगाली में इसको पियारा कहते हैं और इसको धो लेने के बाद आज हम अपने बाट फार्म में प्रोवाइड करेंगे, बाट को प्रोवाइड करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, ये जो फ्रूट्स है इसको पानी में धो लिया और इसको अभी काट के बाट को प्रोवाइड करें। चलिए फ्रेंड्स, ये फ्रूट्स अभी रेडी हो गया है। ये अमरूक है और ये केला है और ये जामरुल और ये लीचू है। ये अभी तैयार है मैं बाट को प्रोवाइड करने के लिए। चलिए फ्रेंड्स, दिखाते हैं आज आप लोगों को हम क्या क्या खाना अपने बाट को प्रोवाइड करते हैं। ये मेरा एक छोटा सा कानूर बाट का लिए सेटअप है। कुछ कानूर है यहाँ पे, छोटा कानूर, सिंचन बेली, पाइनएप्पल, ब्लैक कैप कानूर, येलो साइडेड कानूर,
चलिए फ्रेंड्स, सभी बाट को हमने खाना प्रोवाइड कर दिया। बहुत इंजॉय करके मेरा बाट खाना खा रहे हैं और लगता है ये वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर देना और सब लोगों को शेयर भी कर देना।